जंगल में एक तोता और एक भालू रहते थे। तोता रोज भालू को मीठे गीत सुनाता और भालू पेड़ों से फल तोड़कर उसे खिलाता। एक दिन भालू शहद लेने पेड़ पर चढ़ा तो मधुमक्खियां उस पर टूट पड़ीं। तोते ने तुरंत अपने पंखों से धुआं फैलाकर मधुमक्खियों को भगा दिया। भालू मुस्कुराकर बोला, जो भी सच्चे और अच्छे बच्चे होंगे वो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करेंगे। मैं जानता हूँ कि मेरे सभी बच्चे सच्चे और अच्छे